ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى نقيم الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير صدق الله العلي العظيم سورہ شورا 42 نمبر کا سورہ ہے 53 آیتیں ہیں اس کی یہ سورہ مکے میں نازل ہوا اس سورہ کی بھی ابتدا قرآن مجید کے اور بہت سے اور بعض سوروں کی طریقے سے حروف مقطعات سے ہوئی ہے حام میم عین سین قاف ترجمے میں بھی یہی الفاظ ہیں حام میم عین سین قاف اب اس کے بعد سے گفتگو شروع ہوتی ہے اسی طرح خدا عزیز و حکیم آپ کی طرف اور آپ سے پہلے والوں کی طرف وحی بھیجتا رہا ہے یعنی آپ کے اوپر جو وحی آ رہی ہے کوئی نئی نہیں ہے اس سے پہلے بھی یہ سلسلہ انبیاء اور مرسلین کے اوپر جاری و ساری رہا ہے ویسے ہی جس طریقے سے آپ سے پہلے انبیاء کے اوپر وحی آتی تھی آپ کے اوپر بھی وحی بھیجتا ہے اللہ زمین اور آسمان میں جو کچھ بھی ہے سب اس کی ملکیت ہے اور وہی خدا بزرگ و برتر ہے قریب ہے کہ آسمان اس کی ہیبت سے اوپر سے شگافتہ ہو جائے پھٹ جائے اس کے ڈر سے اس کے خوف سے شگافتہ ہو جائے اس میں ایک درار سی پڑ جائے اور ملائکہ بھی اپنے پروردگار کی حمد کی تسبیح کر رہے ہیں اور زمین والوں کے حق میں استغفار کر رہے ہیں آگاہ ہو جاؤ کہ خدا وہی ہے جو بہت بخشنے والا اور مہربان ہے اور جن لوگوں نے اس کے علاوہ سرپرست بنا لیے ہیں اللہ ان سب کے حالات کا نگراں ہے ان سب کے حالات کو جانتا ہے سب کے حالات اس کی نظر میں کون کس کو پوج رہا ہے کون کس کے سامنے پیشانی جھکا رہا ہے کون کس کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے دنیا والے جانے نہ جانے اللہ کے علم میں سب کچھ ہے
और पैगंबर आप किसी के जिम्मेदार नहीं हैं। आमतौर से होता है ना, उस जमाने में भी लोग थे कि क्या आपकी जिम्मेदारी नहीं है, क्या आपकी जवाबदारी नहीं है। तो उस जमाने में भी थे कि जो रसूलुल्लाह के सामने आगे कहते थे ये तो आपकी जिम्मेदारी है, तो आपकी जवाबदारी है। अल्लाह ने कहा कि नहीं, ये काफिर हों रहें मुशरिक रहें, हाँ आपका काम बताना है, समझाना है, रास्ता दिखाना है। बाकी ये मुसलमान हो ना हो, काफिर रहें मुशरिक हो जाए, जिस धर्म को भी अपनाएं, जिस नजरिए पे जाएं, आपको क्या, आपने बयान कर दिया, आपने रास्ता दिखा दिया, आपने हुज्जत और दलीलें तमाम कर दी। अब उसके बाद अगर वो नहीं मानते हैं, उनका दीन उनके लिए है, आपका दीन आपके लिए है। तो पैगंबर आप किसी के जिम्मेदार नहीं है। अब यहां के ऊपर थोड़ा सा फुट नोट भी है तो उसको भी हम पढ़ लेते हैं। पैगंबर के निगरान और जिम्मेदार ना होने के मानी सिर्फ ये हैं कि इंसान को उसके इरादे और इख्तियार पर छोड़ दिया गया है, यानी हम जो कुछ कर रहे हैं इसके हम खुद जिम्मेदार हैं, रसूलुल्लाह जिम्मेदार नहीं। आज हम कुछ करने लगे और बाद में दूसरा हो गया, इसके इमाम जिम्मेदार है, इसके जो है वो मर्जा जिम्मेदार है, वो अपने अमल के जिम्मेदार हैं, बाकी उनका काम तो बताना समझाना। अब आपने क्या किया और कैसे किया इसके आप खुद जिम्मेदार हैं, इसका ना तो अल्लाह से, न रसूल से और न इमाम से और न मौजूदा दौर में किसी मर्जा से ताल्लुक है। तो पैगंबर के निगरान और जिम्मेदार न होने के मानी सिर्फ यह है कि इंसान के उसके इरादे में और इख्तियार में उसको आजादी दी गई, छोड़ दिया गया है। तुम्हारे सामने दलीलें पेश की गई हैं, हुज्जतें जाहिर की गई हैं, बात बताई गई है, रास्ता दिखाया गया है। अगर अल्लाह ने तुमको अक्ल दी है, अक्ल से तुम काम लेते हो, समझो, रास्ता अख्तियार करो। नहीं तुम मानना चाहते हो, गलत रास्ते पे जा रहे थे, जाओ, तुम खुद अपने जिम्मेदार होगे। वरना यह बात तयशुदा है कि वो जिस रास्ते को भी अख्तियार करेगा उसके अहकाम की मुकम्मल पाबंदी करना पड़ेगी, और उस वक्त पैगंबर जिम्मेदार होंगे कि कलमा इस्लाम पढ़ने वालों को अहकाम इस्लाम की पाबंदी पर आमादा करे और उन्हें आज़ाद न रहने दे। हाँ, जिस तरीके से ला इकराहा फिद्दीन, अब ला इकराहा फिद्दीन का भी बहुत से लोग गलत अर्थ निकाल लेते हैं, और हमारे शिया भी बाज़ लोग कहने लगते हैं दीन में कहाँ जबर, कुरान कह रहा है ला इकराहा फिद्दीन, मौलाना कौन होते हैं, हमको दिल चाहेगा करेंगे, दिल चाहेगा नहीं करेंगे, मर्जा कौन होता है, कुरान कह रहा है ला इकराहा फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है, तो लिहाजा वो कौन होते हैं कि नहीं ये करो और वो करो और ऐसा करो और वैसा करो। तो यहाँ के ऊपर तमाम मुफस्सिरीन ने इसको बयान भी किया है कि ये आयत कब नाजिल हुई, कहाँ नाजिल हुई, क्यों नाजिल हुई, किन लोगों के लिए नाजिल हुई। पहले देखो तो ये आयत नाजिल हुई थी काफिरों के लिए, रसूलुल्लाह ने हर तरीके से हुज्जत तमाम कर दी, पैगाम पहुंचा दिया, आयतें सुना दी, उसके बाद भी वो अपने जिद के ऊपर अड़े रहे, अल्लाह की तरफ से हुक्म आ गया, कोई इनसे इख्तलाफ करने या झगड़ा करने की जरूरत नहीं है, लायक रहा फिर दीन, दीन में कोई जबर नहीं है, आपके समझाने के बाद नहीं मानते, इनके लिए इनका दीन है, आपके लिए आपका दीन है। लेकिन अब यही इंसान दीन में आ गया, मतलब इस्लाम कबूल कर लिया, तो इस्लाम कबूल करने के बाद वो ये दलील नहीं पेश कर सकता है कि दीन में कोई जबर नहीं है। या तो तुम इस्लाम जब तक कबूल नहीं कर रहे थे तब तक आजाद थे, तुम चाहे जिस रास्ते पे जाओ, लेकिन अगर इस्लाम तुमने कबूल कर लिया, अब तुमको नमाज भी पढ़ना होगी, रोजा भी रखना होगा, जकात भी देना होगी, खुम्स भी निकालना होगा, वक्त पड़े तो जिहाद पे भी जाना होगा, बाकी और जितने भी वाजिबात और अखलाकियात इस्लाम से ताल्लुक रखते हैं उन तमाम अखलाकियात को तुमको अपनाना होगा, और इसमें कहीं से छूट नहीं होगी। और इस सिलसिले में रसूलुल्लाह भी जिम्मेदार हैं कि रसूलुल्लाह बताएं और उसको नमाज का पाबंद बनाएं, और अगर कोई नहीं बनता उसके ऊपर हद जारी करें, मतलब कोई गुनाह करता है तो हद जारी करें उसके ऊपर। तो
पैगंबर कलमा इस्लाम पढ़ने वालों को अहकाम इस्लाम की पाबंदी पर आमादा करें और उन्हें आज़ाद न रहने दें। ला इकराहा फिद्दीन और शरई हदूद के दरमियान मुताबिकत का रास्ता यही है कि अखियार को आज़ाद छोड़ दिया जाए, वो अक्ल इस्तेमाल करके रास्ते को मुय्यन करें और मानने वालों को पाबंदी अहकाम पर मजबूर किया जाए कि वो दायरे अमल से बाहर न जाने पाएँ, न होने पाएँ। अखियार यानी गैरों की ये आज़ादी भी मुतलक नहीं है कि बिल्कुल आज़ाद छोड़ दिया गया उनको। तो इससे मुसलमान कहेगा इससे अच्छा तो हम यही था कि हम गैर मुसलमान ही रहते, मुसलमान होने के बाद ये करो वो करो और ज़बरदस्ती हमारे ऊपर है और सारी हदें जारी की जा रही, इससे अच्छा तो इस्लाम ही न लाते। तो यहाँ के ऊपर भी मुसलमानों को बिल्कुल मुतलक आज़ाद नहीं छोड़ा गया है, बल्कि उन्हें भी इसी हद तक आज़ादी दी जा सकती है कि अक्ल का इस्तेमाल करके सही रास्ते का तायुन कर लें, वरना अक्ल को बर्बाद करके ख्वाहिशात की पैरवी में अपने को तबाह करने लगें तो हर दर्दमंद इंसान का फ़र्ज है कि आज़ादी पर पाबंदी आयद करे और इंसान को तबाही और बर्बादी से बचाए। ये हर इंसान का फ़र्ज होता है। तो इरशाद होता है कि पैगंबर आप किसी के ज़िम्मेदार नहीं है और हमने इसी तरह आपकी तरफ अरबी ज़बान में कुरान की वही भेजी ताकि आप मक्के और उसके अतराफ़ वालों को डराएं और उस दिन से डराएं जिस दिन सबको जमा किया जाएगा। और इसमें किसी शक की गुंजाइश नहीं है कि उस दिन एक गरोह जन्नत में होगा और एक गरोह जहन्नम में। और अगर खुदा चाहता, इस आयत में गौर कीजिएगा, अगर खुदा चाहता तो सबको एक कौम बना देता। होता कि नहीं होता? बना सकता? अल्लाह नहीं बना सकता। अगर अल्लाह चाहता सब शिया होते कि ना होते? हैं? नहीं होते। अगर अल्लाह चाहे वही वही वो, अगर अल्लाह चाहे तो सब शिया बन जाएंगे कि नहीं बन जाएंगे? वही कह रहा है अल्लाह, यही कह रहा है अगर अल्लाह चाहता तो सब शिया बन जाते, अल्लाह सबको शिया बना देता, सब एक कौम हो जाते। लेकिन वो जिसे चाहता है उसी को अपनी रहमत में दाखिल करता है, लेकिन वो जिसे चाहता है उसी को अपनी रहमत में दाखिल करता है और जालिमीन के लिए ना कोई सरपरस्त है ना कोई मददगार है। क्या इन लोगों ने उसको छोड़कर अपने लिए सरपरस्त बना लिए हैं जबकि वही सबका सरपरस्त है और वही मुर्दों को जिंदा करता है और हर शय पर कुदरत रखने वाला है? और तुम जिस चीज में भी इख्तलाफ करोगे उसका फैसला अल्लाह के हाथों में है, वही मेरा परवरदिगार है और उसी पर मेरा भरोसा है और उसी की तरफ मैं रुजू करता हूं। वो आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है और उसने तुम्हारे नफूस में से भी जोड़ा बनाया है। हर जानदार का जोड़ा है कि नहीं जोड़ा है? नफूस, नफ्स यानी जान, नफूस यानी जानदार चीज़ें। अल्लाह ने जितनी भी जानदार चीज़ें हैं सबको जोड़े से पैदा किया है और जानवरों से भी, जानवरों में से भी जोड़े बनाए हैं। वो तुमको इसी जोड़े के जरिए दुनिया में फैला रहा है। अगर जोड़ा ना होता क्या इंसान दुनिया फैलता? नहीं फैलता। उसका जैसा कोई नहीं है, वो सबकी सुनने वाला और हर चीज की खबर रखने वाला है और हर चीज का देखने वाला है। आसमान और जमीन की तमाम कुंजियां उसी के अख्तियार में हैं। वो जिसके लिए चाहता है उसके रिस्क में वसअत पैदा कर देता है। वसअत का मतलब फैलाओ, उसको और ज्यादा कर देता है, इजाफा कर देता है, फैला देता है। और जिसके लिए चाहता है तंगी पैदा कर देता है। वो हर शय को खूब जानने वाला है। उसने तुम्हारे लिए दीन में
वो रास्ता अख्तियार किया है और वो रास्ता मुकर्रर किया है जिसकी नसीहत नूह को की है और जिसकी वही पैगंबर तुम्हारी तरफ भी की है और जिसकी नसीहत इब्राहिम मूसा और ईसा को भी की है कि दीन को कायम करो और इसमें तफरका ना पैदा होने पाए। मुशरकीन को वह बात सख्त गरा गुजरती है जिसकी तुम इन्हें दावत दे रहे हो। अल्लाह जिसको चाहता है अपनी बारगाह के लिए चुन लेता है और जो उसकी तरफ रुजू करता है उसे हिदायत दे देता है। उसने तुम्हारे लिए दीन में रास्ता मुकर्रर किया है। क्या मतलब? दीन उस आखिरी मंजिल का नाम है जिस तक हर इंसान को पहुंचना चाहिए। समझ रहे हैं? हर इंसान की एक मंजिल होती है, एक मकसद होता है, एक हदफ होता है, एक टारगेट होता है। हम दुनिया में आए हैं, हमारी मंजिल क्या है? ये सब ये जो हम खा रहे हैं, कमा रहे हैं, हासिल कर रहे हैं, ये सब उस मंजिल तक पहुंचने का जरिया है। अल्लाह ने हमको जो आंख दी है, कान दिए हैं, जबान दी है, बाकी जिस्म दिया है, खाने कमाने के जरिए फराहम किए हैं, किस लिए ये सब करें? ये सब इसलिए करो ताकि उस मकसद तक पहुंच जाओ, उस मंजिल तक पहुंच जाओ, तुम वहां तक उसको हासिल कर लो। वो क्या चीज है? वो है दीन। इस दीन के लिए अल्लाह ने हमको ये सारे जरिए फराहम किए। तुमको पहुंचना है कहां तक? दीन तक। तुमको दीन हासिल करना है तो दीन उस आखिरी मंजिल का नाम है कि जिस तक हर इंसान को पहुंचना चाहिए और ये उन बुनियादी उसूलों का नाम है जिन पर सजा और जजा का फैसला रखा गया है। दीन ही की बुनियाद के ऊपर जजा है और दीन ही की बुनियाद पर सजा है। इसके बाद उस मंजिल तक पहुंचने के लिए मुख्तलिफ रास्ते मुकर्रर किए गए हैं, अलग अलग बहुत से रास्ते हैं जिन्हें शरीयत से ताबीर किया जाता है। ये शरीयत क्या है? शरीयत उस मंजिल तक पहुंचने का एक जरिया है। तुम शरीयत पर अमल करो ताकि तुम दीनदार बन सको। और जिनकी मजमूई तादाद 5 है, जनाब नूह की शरीयत, जनाब इब्राहिम की शरीयत, जनाब मूसा की शरीयत, जनाब ईसा की शरीयत और पैगंबर खत्मी मर्तबत की शरीयत, ये 5 शरीयतें हैं। और इन साहिबान शरीयत को क्या कहा जाता है? उलुल अज़्म पैगंबर। आसान जबान में कहते हैं बड़े रसूल। बड़े रसूल कितने हैं? कहते हैं 5। ये जो 5 हैं ये उलुल अज़्म पैगंबर हैं। इन कवानीन के बाहमी इख्तिलाफ का फलसफा ये है, यानी ये जो कि हालात जमाना के तगैयुर इर्तिका के साथ साथ जुज़ई तौर पर अब शरीयत सवाल ये होता अगर सब एक है तो शरीयत बदली क्यों? जनाब नूह की शरीयत अगर इस्लाम था, इस्लाम ही थी, तो फिर जनाब मूसा ये शरीयत बदल क्यों गई? मूसा के दौर में कुछ और शरीयत, इब्राहिम के दौर में कुछ और शरीयत आ गई। अगर ये शरीयत अल्लाह की तरफ से थी तो फिर बदल क्यों गई? मूसा के दौर में कुछ और आ गई। अगर ये अल्लाह की तरफ से थी फिर ईसा के दौर में बदल क्यों गई और कुछ और आ गई? अगर यही अल्लाह की तरफ से थी तो रसूलुल्लाह के दौर में बदल क्यों गई? शरीयत तो एक, अगर अल्लाह की तरफ से बदल तो यहां के ऊपर वही उसी चीज को बयान कर रहे हैं कि इन कवानीन के बाहिनी इख्तलाफ का फलसफा यह है, इसका राज यह है कि हालात जमाना के तगैयुर और इर्तिका के साथ जुज़ई तौर पर, जुज़ई का मतलब छोटी छोटी चीजें, बहुत बारीक और बात मामूली चीजें, उन कवानीन में तब्दीली नागुजीर है और वरना कानून जामिद और बेजान होकर रह जाएगा और मुख्तलिफ अदवार हयात में कारामद न रह सकेगा। जाहिर सी बात है कि जमाने के लिहाज से, हालात के लिहाज से तब्दीली फितरी चीज है, नेचुरल, बिल्कुल एकदम नेचुरल है कि जैसे जैसे जमाना आगे बढ़ेगा, जैसे जैसे हालात आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे मसाइल पैदा होंगे, वैसे वैसे कुछ ना कुछ तब्दीलियां कानून में आती रहेंगी। जनाब नूह के दौर में दुनिया छोटी सी थी, मुख्तलिफ एक मुख्तसर सी आबादी थी, उन्हीं लोगों के दरमियान में जनाब नूह को बयान करना था, उस दौर के हालात अलग थे। जनाब इब्राहिम का जमाना आया, दुनिया थोड़ी फैल चुकी थी,
हालात बदल चुके थे, वसाइल पैदा हो चुके थे, लिहाजा जनाब इब्राहिम के दौर के जो शरीयत है उसमें कुछ थोड़ी तब्दीली कर दी गई। जनाब इब्राहिम के बाद जब जनाब मूसा का दौर आया तो क्योंकि अच्छा खासा फासला हो चुका था जनाब मूसा तक जनाब इब्राहिम से, लिहाजा दुनिया काफी बदल चुकी थी। भाई 1400 साल हुए कि नहीं रसूलुल्लाह को आज, इन 1400 साल में दुनिया कितनी बदली। अरे अभी 50 साल 100 साल पीछे चले जाइए तो हिंदुस्तान कहां था, आज कहां है? तो 1400 साल दुनिया कहां थी और आज कहां है? क्या रसूलुल्लाह के दौर में जो मसाइल थे वो आज हैं, या जो आज मसले पैदा हो रहे हैं ये रसूलुल्लाह के दौर में थे? नहीं थे। तो लाजमी तौर पर है कि जैसे जैसे जमाना आगे बढ़े वैसे वैसे कानून में कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत तब्दीली होती रही। हां, बेस नहीं बदलेगा, बुनियाद नहीं बदलेगी, बेस सबका एक रहेगा। बेस सबका एक रहा अल्लाह की वहदानियत, जनाब आदम से लेके खत्मी मर्तबा तक सबकी बुनियाद वहदानियत थी। तो मामूली इख्तलाफ ये बिल्कुल फितरी चीज है, जिसका वाज़े मफहूम यह है कि शरीयत घाट का नाम है जो दरिया के जज़्र और मद यानी उतार और चढ़ाव के साथ बदलता रहता है। जैसे जैसे दरिया में मौजें आती हैं वैसे घाट बदल जाते हैं। देखिए अब जो क्या पूनम कहते हैं, अमावस कहते हैं इसको 15 तारीख को, अब है पूनम, अब पूनम आएगा घाट और बदल जाएगा, पानी चढ़ जाएगा। अब अभी तक जो घाट था वो और था, अब पूनम आने के बाद घाट और हो जाएगा, बाकी इधर जाएगा, फिर चांद निकलेगा, फिर कुछ घाट बदल जाएगा। तो ये जो दुनिया दरिया में तब्दीली आती, सुबह शाम घाट बदल जाता है, सुबह का घाट अलग होता है दरिया का और शाम का घाट अलग होता है। तो जैसे दरिया के हालात के लिहाज से घाट बदलता है, ऐसे ही हालात के लिहाज से कुछ ना कुछ कानून में तब्दीली पैदा होती। वरना दीन के बुनियादी उसूलों में न तौहीद में कोई फर्क आ सकता है, न कयामत में, न नबूवत में, जिसकी तादाद दौरे आदम से मुसलसल इजाफा होता चला आ रहा है। और इसी इजाफे की बुनियाद पर हालात जमाना के तहत जो मामूली और छोटे मोटे कानून होते हैं वो बदलते रहते हैं। दौरे नूह की शरीयत और थी, मुरसले आजम का कानून और, मकसद के एतबार से सब मुत्तहिद हैं लेकिन तरीक़ेकार के एतबार से सब में इख्तलाफ पाया जाता है। और इसी के मेयार पर हमको आज के दौर में इस मरजियत को भी समझना चाहिए। अब बहुत से लोग जो एतराज करते हैं, अरे साहब वो 100 साल पहले ये मसला था, 200 साल पहले ये मसला था, ये कहां से आ गया? ये वहीं से आया जहां से वो आया था। जहां से वो मसला आया था वहीं से ये मसला आया है। दुनिया के हालात बदल जाते हैं, वक्त बदल जाता है, तकाजे बदल जाते हैं, उन हालात और तकाजों के तहत मसाइल में भी जुज़ई मामूली तब्दीली होती है और वो बिल्कुल फितरत के मुताबिक है और हालात के मुताबिक है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته वल्लाहु यासमुक मिनन्नास। अज़ान गिरामी, बहुत ही अहम अय्याम गुज़रे और इस महीने का अजीम तरीन दिन ईद ग़दीर, जो तमाम ईदों का ईद आज़म है, हमारी सबसे बड़ी खुशी है। आप देखें, इसका शिकवा भी मासूमीन ने किया। हमारे 8वें इमाम बहुत ही शान से, बहुत ही एहतमाम से मुहर्रम की तैयारी किया करते थे और मनाया करते थे। जो भी उस ज़माने का शायर था उसका एहतमाम करना, फर्श अज़ा का, सारी चीज़ें। किसी ने मौला से पूछा, मौला आप इतना एहतमाम करते हैं,
तो मौला ने क्या जुमला कहा उसकी तरफ मुतवज्जे हों, ले अल्लाह तंसौनहु कमा नसी तुमुल कदीर, कहीं ऐसा न हो कि तुम गदीर की तरह इसे भी फरामोश कर दो। इसलिए ना जब किसी चीज में एहतमाम होने लगता है तो फिर उसे कोई भुला नहीं पाता। आज मुहर्रम को अगर इस शान से न मनाया गया होता तो जमाने वाले पता नहीं कहां ले जाके इसे खत्म कर देते कि वाकई करबला कुछ हुआ ही नहीं। तो रोजे ईद गदीर जो है ईद आजम है, बहुत बड़ी ईद हैं, इसका नाम आसमान पे रोजे ईद मौऊद और जमीन पर रोजे मीसाक के नाम से याद किया जाता है। छठे इमाम से पूछा किसी ने कि मौला क्या मुसलमानों के लिए रोज़े जुमा, ईदुल फितर, ईदुल अज़हा के अलावा भी कोई ईद है? तो फरमाया कि सबसे बड़ी ईद ईद आज़म गदीर है। जिस दिन पैगंबर इस्लाम ने अमीर अल मोमिनीन को अपना खलीफा नस्ब किया बनाया, जिसका मैं मौला व आका हूँ उसके अली भी मौला व आका हैं, 18 ज़िलहिज्जा, रावी ने अर्ज किया इस रोज कौन सा अमल करना चाहिए? फरमाया रोजा रखना चाहिए, इबादत करना चाहिए, मोहम्मद व आले मोहम्मद पर ज्यादा से ज्यादा दुरूद भेजना चाहिए। खुद रसूल खुदा ने मौलाए मुत्तकियान से वसीयत की कि इस दिन को ईद समझें, इस रोज को ईद करार दें। इमाम रज़ा ने फरमाया ऐ पिसरे अबू नस्र, जहां कहीं भी रहो कोशिश करो कि इस रोज अपने को मौला के हरम में पहुंचा लो, मौलाए कायनात ज़ियारत करो, इसका भी बहुत ज्यादा सवाब। रोज़े गदीर माहे रमजान और शबे कद और शबे ईद उल फित्र में आजाद जितने गुलाम आजाद किए जाते हैं, जहन्नम से आजाद किए जाते हैं, इस दिन भी आजाद किए जाते हैं, इन तीनों की मकदार के मुताबिक। बरादरे मोमिन को एक दीनार रोजे गदीर को अता करना, दूसरे दिन बरादरे मोमिन को 1,00,000 दीनार देने के बराबर है। गदीर के दिन बरादर ईमानी के साथ एहसान करो, मोमिनीन और मोमनात को खुश करो, इसमें गरीब अमीर किसी का कोई वो नहीं है कि इसमें शर्त यही नहीं हो सकता है किसी की मुलाकात करने जाओ उसी से खुश हो जाए, किसी से मुसाफिया किया उसी से खुश हो जाए, किसी को कुछ अता किया उसकी वजह से हो जाए, किसी की खबर गीली ली उसकी वजह से हो जाए, तो खुश करो। इस दिन की फजीलत बाकायदा मालूम हो जाए, इमाम फरमाते हैं तो इस रोज 10 मरतबा मलाइका आपसे मुसाफिया करें। मुख्तसर ये है कि इस दिन की ताजीम लाजिम है, इसके चंद आमाल हैं, रोजा रखना जो 60 साल के गुनाहों का कफारा है, ये रोजा दुनिया भर की उम्र के रोजों से बेहतर है, 100 हज और 100 उम्रे के बराबर है। गुस्ल करना, ज्यारत अमीर अल मोमिनीन पढ़ना मुनासिब है, ये इंसान जहां कहीं भी हो कोशिश करके खुद को कब्र मुताहरे मौलाए मुत्तकियान तक पहुंचाए, और अगर वहां नहीं पहुंचा सकता है तो इस रोज की बहुत सी ज्यारतें हैं जिसमें ज्यारत अमीनुल्लाह ये जो है दूर और नजदीक दोनों से पढ़ी जा सकती है। फिर आप देखें कुछ दुआएं वारिद हैं जो मफातीहुल जनान में हैं, उनमें दुआ को पढ़े, दुआ को पढ़ने के बाद सजदे में जाए, नमाज भी वारिद है, नमाज के बाद दुआ वारिद है, फिर सजदे में जाए 100 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 100 मरतबा शुक्रन लिल्लाह करे। जो शख्स इस अमल को बजा लाएगा उसका सवाब इतना सवाब है कि जो रोजे ईद गदीर रसूल खुदा के करीब रहा हो और उनके हाथ पर विलायते मौलाए मुत्तकियान की बेयत की, जवाल के करीब, यानी फिर नमाज का अदा करना जो करीब जवाल है,
ये सारे अमाल बजा लाए, कुछ जो हैं जवाल से पहले हैं, कुछ जवाल के बाद हैं। अमीर अल मोमिनीन को गदीर खुम में लोगों का इमाम और अपना खलीफा मंसूब किया, किस वक्त? जवाल के वक्त। पहली रकात में सूरह हम्द और दूसरी रकात में तौहीद पढ़े, गुस्ल करे, दो रकात नमाज अदा करे जवाल से आधा पौना घंटा पहले, जिसमें एक मरतबा सूरह हम्द और 10 मरतबा कुल हुवल्लाह और 10 मरतबा आयतल कुर्सी और 10 मरतबा इन्ना अंज़लना है। इस नमाज का सवाब 1,00,000 हज और 1,00,000 उम्रे से बेहतर करार। ये कब है? जवाल से पहले। सारी तफसील आपको मफातिहुल जनान में मिल जाएगी। ये करना चाहिए, सीगे उखुवत है, दूसरी दुआएं हैं, इन सबको बजा लाए। वाजे हो कि ये दिन बहुत ही बाफजीलत है, अच्छे लिबास पहनना इसका भी सवाब, जीनत करना, आपने दाढ़ी बनवा ली, बाल सही करा लिया, समझे, बेहतरीन लिबास पहना, अच्छे, यानी हर एतबार से आप ईद की तैयारी करें। दूसरे मोमिनीन को खुश करना, अमीर अल मोमिनीन के शियों को खुसूसन खुश करना। अब आप देखें मोमिनीन बहुत सारे हैं, लेकिन जब मौलाए मुत्तकियान की विलायत का या उनके फजाइल बयान होते हैं तो बहुत ही कम अफराद खुश हो पाते हैं। कुछ बेचारे सोचते हैं क्या मौलवी को दाद दिया जाए, समझ रहे, सुभान अल्लाह भी कहना इनके लिए मुश्किल होता है। लेकिन यही सब देखना है कि जो मौला का जितना ज्यादा चाहने वाला है उसी एतबार से उसको खुश करने का सवाब भी ज्यादा। फिर आप देखें इनके गुनाहों को माफ कर देना, तकसीरों को माफ कर देना, हाजतों का पूरा करना, सिले रहमी करना, अयाल के लिए भी, बीवी बच्चों के लिए उस दिन बेहतरीन खाने पीने का जो भी अल्लाह ने आपको उसद दिए उसके हिसाब से इंतजाम करना, मोमिनीन को खाना खिलाना, रोजादारों को इफ्तार कराना, मोमिनीन से मुसाफिहा करना, इनसे मुलाकात के लिए जाना, इन्हें देखकर मुस्कुराना, इनके लिए तोहफा भेजना, विलायत की अजीम तरीन नेमतों में से, ये सब अगर आप कर रहे हैं तो गोया आप विलायत से मालामाल हो रहे हैं। ये सारी चीजें विलायत की अजीम नेमतों में से हैं। शुक्र बजा लाना, ज्यादा से ज्यादा सलवात पढ़ना, कसरत से इबादत और इताअत करना, हर एक अमल अजीम तरीन फजीलत का हामिल। इसमें जितना भी गिनाया रवायत में सबका अलहदा अलहदा है, लेकिन मुख्तसर होने की वजह से यहां सिर्फ अमाल को गिना दिया, लेकिन सबकी अलग फजीलतें। घर को रोशनी करना, चिरागा करना, सबकी फजीलत है, यानी समाज। आप देखें एक हज है जहां अल्लाह चाहता है कि पूरा जमाना देखे, और एक गदीर है कि अल्लाह चाहता है कि जमाने वाले महल्ले वाले देखें कि आज कुछ है, अली की विलायत और खिलाफत का ऐलान है, उसको समझें, उसकी तकसीरात को माफ करें, समझे, कसरत के साथ नमाज पढ़ें। इस रोज एक दिरहम बरादरे मोमिन को देना, फिर देखिए तकरार दूसरी रवायत में, वो 1,00,000 दिरहम देने के बराबर है। इसके अलावा किसी और दिन दिया हो, इस दिन मोमिन को खाना खिलाना तमाम पैगंबरों और सिद्दीकों को खाना खिलाने के बराबर है। इस दिन अगर आपने खाना खिला दिया तो गोया तमाम नबियों को, तमाम रसूलों को आपने खाना खिलाया, सिद्दीकीन इन लोगों को खाना खिलाया। अमीर अल मोमिनीन के खुतबे में रोजे गदीर, जो शख्स मोमिन को रोजा इफ्तार कराए, खुद मौलाए मुत्तकियान का जुमला, खुतबे में गदीर के इफ्तार कराए, इफ्तार के वक्त तो गोया उसने 10 फियाम को इफ्तार कराए, एक फियाम 1,00,000 अंबिया शोहदा सिद्दीकीन को खाना खिलाने के बराबर, 10,00,000 अंबिया, और सारे हैं कितने, 1,25,000, 10 फियाम को खिलाने के बराबर है। फरमाया 1,00,000, किसी ने पूछा फयाम क्या है तो मौला ने कहा 1,00,000 पैगंबर सिद्दीक शोहदा, सब इसमें आ गए।
तो अब सोचो उस शख्स का क्या हाल होगा जो तमाम मोमिनों मोमिनात की किफालत करे। यानी इस रोज अगर आपने मदद किया है तो उस रोज नहीं किया गोया उसकी आपने किफालत की। तो इस दिन का हमें एहतमाम पहले से करना चाहिए। अभी संडे है, जुमे को होने वाली है, हमारे पास चार दिन हैं। हमें सोचना चाहिए कि देखिए कि इसका मासूमीन ने कितना ज्यादा जिक्र किया है और हम इसकी तरफ मुतवज्जे नहीं है। इसके लिए खुदा की बारगाह में मैं जामिन हूं, मौला कहते हैं मैं जामिन हूं, मौलाए कायनात ने अपने खुदबे में कहा मैं जामिन हूं कुफ्र फक्र वगैरह से महफूज रहेगा। जो इस दिन खर्चा करेगा, लोगों को खिलाएगा पिलाएगा, उनकी तकसीरात को माफ करेगा देगा, ये ना कुफ्र की हालत में मरेगा न गरीबी इसके पास आएगी। अब मौलाए मुत्तकियान से बढ़ के सादिकुल वादा कौन, कायनात का मुश्किल कुशा। मुख्तसर यह है कि इस दिन की फजीलत तसव्वुर से भी बालातर है। यह दिन शियों के आमाल के कबूल होने का दिन है, गम के दूर होने का दिन है। आप देखें तमाम आमाल में ज्यारत सरकार सैयदुश्शोहदा है सिवाय आमाल गदीर के, इसलिए कि शैतान इस दिन रोया है। और मोमिन जब भी इमाम हुसैन की ज्यारत पढ़ेगा आंखों में आंसू आ जाएगा। तो परवरदिगार ने यह भी एहतमाम किया, सारे चाहे ईद का दिन देख ले, मोबाइले का देखें, गदीर वो आप बेसब देखें, जिस दिन भी देखें, ईद उल फित्र देखें, 21 रमजान देखें, 23 रमजान देखें, सब में आपको ज्यारत इमाम हुसैन गदीर में नहीं। क्यों? ताकि मोमिन का आंसू शैतान के आंसू से न मिले। लिहाजा हमें इसका एहतमाम करना चाहिए। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए नाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, परवरदिगार इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके ऐमान व अंसार में शुमार फरमा। वतपर जीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहारत का बयान हो रहा था और इसी बरकत की खिदमत बयान किया था। पानी की किस्में, पानी दो तरीके का होता है, मुतलक और मुज़ाफ। मुतलक कहते हैं खालिस पानी को, मुज़ाफ कहते हैं मिले हुए पानी। कोई चीज अगर मिल जाए तो उसको मुज़ाफ कहते हैं। मुतलक पानी खुद भी पाक होता है और दूसरे को भी पाक कर सकते हैं। खुद पाक होता है लेकिन दूसरे को पाक नहीं कर सकता है। मुतलक पानी की पांच किस्में हैं। जारी पानी है, कुएं का पानी है, बारिश का पानी है और कुर पानी है। ये पांच किस्में हैं। कुर पानी उस पानी को कहते हैं कि जिसकी लंबाई गहराई और चौड़ाई 3.5 बालिश हो। अगर कोई ऐसा बर्तन या ऐसा टब या ऐसा चौड़ाई और गहराई और लंबाई 3.5 बालिश हो तो ये भी इससे ज्यादा पानी होता है, पाक होता है। अगर इससे कम पानी है तो यह तलीन पानी कहलाएगा। कुर से ज्यादा पानी है ये कसीर पानी कहलाएगा। पहले क्या था मुतलक और मुज़ाफ़, कलील और कसीर। कलील और कसीर में क्या फर्क है? कलील पानी खुद पाक है, पाक भी कर सकता है, लेकिन नजासत के मिलते ही पूरा का पूरा नजिस हो जाए। लोटा है, डोंगा है, बाल्टी है, मटका है, अगर एक कतरा भी इसमें कोई नजासत गिरी सब नजिस, पूरा मटका नजिस हो जाएगा, पूरी बाल्टी नजिस हो जाएगी, पूरा लोटा नजिस हो जाएगा। इसी के मुकाबले में कसीर पानी हमारे मत ऊपर 5,000-10,000 लीटर की टंकी रखी हुई नजासत के गिरने थे, उस तक नजिस नहीं होगा जब तक कि नजासत की वजह से इसका रंग या मजा न बदल जाए। अगर नजासत से इसका मजा बदल जाए, नजासत की वजह से इसका रंग बदल जाए, नजासत की वजह से इसकी खूब बदल जाए तो यह नजिस हो जाएगा, वरना नजिस नहीं होगा। नजासत की वजह से क्यों कहा?
कभी कभी अपनी ज्यादा किसी और पर वो रहता है तो पानी ग्रीन हो जाता है, नीचे काई लग जाती है। ये पानी पाक है कि नजिस? आ जाए तब भी पाक है। क्यों? इसलिए कि ये नजासत काई नजिस नहीं है। नजासत के मिलने से रंग बदले और ये नजासत की वजह से रंग नहीं बदला है, बल्कि वो नीचे ग्रीन ग्रीन काई लग गई उसकी वजह से ये पानी ग्रीन हो गया, क्योंकि नजासत की वजह से ग्रीन नहीं हुआ है, ये उस काई की वजह से ग्रीन लग रहा है, ज्यादा पाक है। ऐसे ही मछली डाली, मछली पड़ी हुई थी, मछली पली हुई थी, किसी और वक्त मछली पाली थी, उसने मछली खाने लगी, पानी पाक है कि नजिस? बाहर से पड़ी लेकिन वो गुड़ पानी है। हाँ सही बात है, अगर उसमें मछली की बू आने लगी है तो मछली की बू से ये पानी टाका आपके यहाँ है, टाके में बाद मछली आ गई, आपने डाल दिया उसमें, आपने थोड़ी देर बाद निकाल लिया, उसने देखा मछली की हल्की सी बू आने लगी, इस मछली की बू की वजह से पानी नजिस नहीं होगा। ये मछली खुद पाक है, मछली खुद पाक है, नजासत की वजह से पानी में बू आए। जैसे पखाना है, पखाना पानी में गिरा और उसकी वजह से पानी में बू आने लगी, और गंदगी गिर गई, पेशाब इतना ज्यादा गिर गया, मालूम हुआ कि अपने हौज में आ रहा था, उसकी वजह से उसमें अजीब चीज पानी से आने लगी। नजासत की वजह से उसका रंग बदले, नजासत की वजह से बू बदले, नजासत की वजह से उसका मजा बदले तो नजिस होगा। गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हम की तिलावत फरमा कर मरहूम मीनास अली इब्न शब्बीर अली कानानी और मरहूम मोहम्मद अली इब्न अकबर अली मसाया और दीगर वो मरहूमिन की बाखबरें दरमियान में नहीं है, खूसा इस दर्स में जो हजरात मौजूद हैं उनके मरहूमिन, इन तमाम मरहूमिन की रूह को ईसान फरमा दें।